हाय, दिस इज़ अंशुल। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक गेमिंग कीबोर्ड जो मोटो स्पीड की तरफ से आता है। इसका मॉडल नंबर CK67 है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और इसकी स्पेसिफिकेशन जानते हैं। तो ये है CK67 मोटो स्पीड कीबोर्ड। ये मैंने अमेज़ोन से लिया है। रास्ते में शायद बॉक्स डैमेज हुआ है। ये एक चाइनीज़ कीबोर्ड है। इसमें कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन दी गई है। सस्पेंडेड की कैप्स, RBG बैकलाइट, इसमें एक चिप भी लगी हुई है जो इसकी बैकलाइट्स को अलग अलग मोड्स में वो करती है। अच्छी डिज़ाइनर बैकलाइट है, USB केबल है। तो चलिए इसे खोलते हैं। एक यूज़र मेन्यू है जिसमें इसके इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं फंक्शन की के साथ, डिलीट और ये सारी चीज़ें। मैंने पहले ही इसे खोल लिया था, इसकी अब हमें ज़रूरत तो नहीं है। तो ये है एक कीबोर्ड। काफ़ी अच्छा साउंड देता है। चलिए इसे लैपटॉप में कनेक्ट करते हैं ताकि आपको इसका लाइट्स देखने में अच्छा लगेगा। तो इसे अब हमने लैपटॉप में कनेक्ट कर लिया है। ये देखिए, इतनी प्यारी लाइट ये देता है और इसका मैकेनिकल कीबोर्ड होने के कारण इसका साउंड भी काफ़ी अमेजिंग है। फंक्शन की दी हुई है, फंक्शन की और डिलीट से आप इसके मोड चेंज कर सकते हैं। ये फर्स्ट मोड, ये सेकंड मोड। अभी लाइव आप देख रहे हैं कि इस तरफ जा रही है। अब इसका डायरेक्शन चेंज करने के लिए आप इसको कर सकते हैं, तो ये इधर चली जाने लगेगी। ये सिंगल की वाला मोड है, इससे आप कलर चेंज कर सकते हैं। इसमें 9 कलर दिए हुए हैं। ये देखिए, मुझे ये वाला कलर बहुत सुंदर लगता है। इसका ये रात में टाइपिंग करने के लिए काफ़ी अच्छा है। और एक सिंगल मोड आता है जो सिंगल की प्रेस करने पे ही लाइट जलती है। कलर एज ऑलवेज यहाँ से चेंज कर सकते हैं आप, पेज अप एंड पेज डाउन से। और ये ऑलवेज ऑन RBG का मोड है। तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है मेरा इस कीबोर्ड के साथ। इसका मॉडल नंबर CK67 है। ज़्यादा कुछ इसमें कीबोर्ड में है नहीं, बट ये काफ़ी सुंदर और अच्छा कीबोर्ड में आता है। इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये 7400 कुछ का है। और कुछ जगह रिफर्बिश भी मिलता है जो 3500 के आसपास मिल जाता है, बट वो रिफर्बिश उतना अच्छा काम नहीं करता है। और इसके लोअर मॉडल भी आते हैं CK21 और ऐसे कुछ, तो वो कम के हैं। और काफ़ी सारे मैकेनिकल कीबोर्ड मैंने लिए हैं, उसमें से ये मुझे सबसे अच्छा लगा। एक बार आप इसकी टाइपिंग का साउंड सुनिए। यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं। फंक्शन की दबा के अप एरो और डाउन एरो से आप इसकी ब्राइटनेस कम कर सकते हैं। ये देखिए, लाइट एकदम डल हो गई।
ये फुली ब्राइट हो गई। ये ब्रीथिंग इफेक्ट है। तो ये था मोटो स्पीड का CK67 कीबोर्ड। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और कुछ भी जानना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू।